Hello everyone, how are you? Could you tell me what is there in front of you? Well, of course, these are some of the life processes that are occurring in various organisms. That is, some of the processes that the figure is including is the plants, and second figure is including some of these life processes that are occurring in the human body. Well, from the figure itself, you came to know that today we are going to start with a bio topic. And before starting the topic, let me tell you about a new term, that is metabolism. You might have heard this term in your previous classes also. Well, I am going to start with a new chapter, but before naming the chapter, let me tell you what is metabolism. Metabolism is the sum of chemical reactions that are taking place in each cell of the living organism and that provide energy to the vital processes and for synthesizing the new organic material, which means hamari body ke andar jo bhi chemical processes occur kar rahe hain, theek hai, aur उनकी हेल्प के साथ जो भी हमें एनर्जी प्रोवाइड मिल रही है, मींस हमारी बॉडी के अंदर न्यू फॉर्मेशन ऑफ सेल्स अक्कर करे या बॉडी के अंदर कुछ भी केमिकल्स के साथ रिलेटेड कुछ भी हमारी हाइट जैसे इंक्रीज कर रही है या इंसुलिन बॉडी सिक्रीट कर रहा है, वट एवर केमिकल रिएक्शंस दैट आर टेकिंग प्लेस इन आवर बॉडी इज नोन एज मेटाबॉलिज्म. मींस the complex processes of the metabolism includes eating food, second releases the energy, third digestive system, fourth enzymes meet up, fifth energy store. Means metabolism includes these all steps. When these processes are occurring in the body, various chemicals are secreted. Well, the processes that help in carrying out the metabolic functions of the living organisms are called life processes. Means, अब ये जो भी metabolic processes आपके सामने जो भी हमें इस figure के अंदर नजर आ रहे हैं, इन सभी मेटाबॉलिक प्रोसेसेस को अक्कर करवाने के लिए, मेटाबॉलिक फंक्शंस को अक्कर करवाने के लिए जो भी प्रोसेसेस हमारी बॉडी के अंदर अक्कर कर रहे हैं, उसे क्या नाम दिया जाता है? लाइफ प्रोसेसेस का नाम दिया जाता है. सो वी आर टुडे गोइंग टू डिस्कस अबाउट ए चैप्टर दैट इज लाइफ प्रोसेसेस. सो इन ऑर्डर टू स्टार्ट विद द चैप्टर, वी मस्ट हैव ए बेसिक नॉलेज अबाउट द मेटाबॉलिज्म. So, well, in the next figure, we are finding out the various life processes that are occurring in our body. For example, hemostasis. Hemostasis means with the help of which our body is maintaining the temperature of it. Means human beings ka body ka temperature 37 degree Celsius hai. Ab 37 degree Celsius ka temperature maintain karne ke liye hamari body khana khati hai. Means that is अब energy release की जाती है, अब वो energy utilize हो रही है हमारी body का temperature maintain करने के लिए. In order to maintain that temperature, various chemicals are secreted in the body. Whereas second, nutrition इसके बारे में आपको बहुत ज़्यादा knowledge है. Means we need five basic nutrients, that is carbohydrates, proteins, vitamins, minerals, fats. Then life processes ke andar iska kya kaam hai? Means mode of nutrition means either organism is having autotrophic mode of nutrition or heterotrophic mode of nutrition. So life processes means mode of nutrition decides the processes of the life that are occurring in the human body or different plants and animals. The third step is transportation. Whatever food is being digested, jo energy release ho rahi hai, ab puri body ke andar transfer honi hai. And that transportation is done by the heart in human beings. And
We are going to study the various transportation in plants also, okay, further in this chapter. Then fourth part is the respiration. Respiration is always mixed with the breathing. Remember one thing, breathing is just inhaling oxygen and exhaling carbon dioxide. But respiration is a broader term that we are going to discuss in this chapter. Then synthesis. Synthesis means the various chemicals that are secreted in the body. This is known as synthesis. Whereas sixth part is the growth. We are all are growing from infant to older. Excretion. During the process of digestion and during the process of nutrition, waste products are secreted in the body that has to be excreted out from the body. Unhe bahar nikalna hota hai. That is also a part of life processes. Then regulation. Regulation means hamari sari body ke beech mein achha sa taalmel bana rahe, properly kaam kare, regularly kaam kare. Then reproduction. New organisms ki formation karna, reproduction, that is also known as is the part of life processes. Then metabolism. Now, out of these 10 life processes, in this chapter, we are going to discuss about nutrition, transportation, respiration, and excretion. Four main topics are being covered in this chapter are, again, nutrition, transport, respiration, and excretion. And today we are going to discuss about the first life process, that is nutrition. That is nutrition. What is nutrition? The process of taking in food and using it for growth, metabolism and repair is known as nutrition. Means jo bhi hum khana kha rahe hain aur us khane ko utilize is accordingly karna hai ki uske help ke sath hum apni growth kar sakein, या वेरियस मेटाबॉलिज्म प्रोसेसेस कर सकें, या बॉडी अपनी रिपेयर कर सके, जो भी डैमेज उसके अंदर सेल्स के निकल के आ रहे हैं वो सारी चीजें. अब न्यूट्रिशन की स्टेजेस कौन कौन सी निकल के आती हैं? न्यूट्रिशन की स्टेजेस में सबसे पहला स्टेज निकल के आता है इंजेक्शन. इंजेक्शन मीन्स टेकिंग इन फूड. देन सेकेंड स्टेप निकल के आता है डाइजेशन. डाइजेशन मीन्स अब्सॉर्प्शन ऑफ फूड. अब उस फूड को अब्सॉर्ब भी तो करना है सो दैट एनर्जी रिलीज हो सके, ठीक है. अब्सॉर्प्शन इटसेल्फ पता चल रहा है, जो एनर्जी रिलीज हुई है उसे अब्सॉर्ब करना. अब ह्यूमन बीइंग्स के अंदर जो भी एनर्जी डाइजेशन के दौरान रिलीज होती है वो कौन अब्सॉर्ब कर लेता है? हमारा ब्लड. वेरी गुड. ब्लड उसे अब्सॉर्ब कर लेता है. वेयर एज विद द हेल्प ऑफ ब्लड, इस जो एनर्जी ब्लड ने अब्सॉर्ब किया उसकी ट्रांसपोर्टेशन भी ब्लड की हेल्प के साथ ही टू डिफरेंट सेल्स के लिए आती है. अब ड्यूरिंग दिस प्रोसेस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन जब सारे सेल्स कुछ ना कुछ एनर्जी रिलीज कर लेते हैं, गेन कर लेते हैं, देन देयर इज द फॉर्मेशन ऑफ वेस्ट प्रोडक्ट. मींस अगर हम ऑक्सीजन इनहेल कर रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकाल रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड इज वन ऑफ द वेस्ट प्रोडक्ट दैट आवर बॉडी इज थ्रोइंग आउट. सो न्यूट्रिशन के हमारे पास 5 स्टेजेस निकल के आ रहे हैं, इंजेशन, डाइजेशन, एब्सॉर्प्शन, ट्रांसपोर्टेशन एंड एक्सक्रीशन. अब हाउ डू द लिविंग थिंग्स गेट देयर फूड? अब लिविंग थिंग्स को फूड कैसे मिलता है? अब बिफोर स्टार्टिंग द न्यूट्रिशन पता तो हो ना कि किस टाइप के लिविंग बींग की बात की जा रही है. इट मीन्स हम अगर प्लांट्स की बात कर रहे हैं तो हमें मालूम है कि प्लांट्स कैन नॉट मूव फ्रॉम देयर प्लेस. वेयर एज अगर एनिमल्स की बात कर रहे हैं तो हमें मालूम है, जूनियर क्लासेस से हम पढ़ के आए हैं कि एनिमल्स कैन ट्रेवल फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस इन सर्च ऑफ देयर फूड. सो हमें पता होना चाहिए कि किस तरह के लिविंग ऑर्गेनिजम्स को किस तरह का फूड चाहिए. देन द जनरल रिक्वायरमेंट फॉर द एनर्जी. अब एनर्जी की रिक्वायरमेंट के लिए जनरल रिक्वायरमेंट अगर की बात की जाए तो वो जो मटेरियल्स है वो सभी ऑर्गेनिजम्स के बीच में कॉमन से एक मटेरियल्स निकल के आ रहे हैं. मीन्स दे रिक्वायर द बेसिक न्यूट्रिएंट्स दैट वी हैव टॉक्ड अबाउट, कार्बोहाइड्रेट्स, फैट्स, विटामिंस, मिनरल्स एंड ऑल. सम ऑर्गेनिजम्स यूज सिंपल फूड मटेरियल. मीन्स कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे हैं जो सिंपल फूड मटेरियल यूज करते हैं. फॉर एग्जाम्पल कार्बन डाइऑक्साइड, वॉटर, सिंपल फूड मटेरियल को यूज किया. मीन्स वी आर टॉकिंग अबाउट ग्रीन प्लांट्स.
means we are talking about autotrophs. Whereas some organisms are using complex substances, means hum human beings. इसमें हम अपने आप को सबसे पहले रखेंगे. Human beings means we are eating plants. अब वो plants के अंदर जो material हमने eat किया है, that is a complex substance. अब हमारी body का काम क्या है? तो जो complex substance हमने inhale किया है, उसे simpler molecule में पहले convert करना, simple molecule में convert करने के बाद उसे energy release करना. अब इस सारे steps में जो chemicals हमारी बॉडी खुद ब खुद प्रोड्यूस कर रही है, उन केमिकल्स का को नाम देते हैं हम बायो कैटलिस्ट का नाम देते हैं, एंड दैट आर नोन एज एंजाइम्स. दस हीटरोट्रॉप सर्वाइवल डिपेंड्स डायरेक्टली और इनडायरेक्टली ऑन ऑटोट्रॉप्स, वेयर इज हीटरोट्रॉपिक एनिमल्स इंक्लूड्स ऑर्गेनिजम्स इंक्लूड्स एनिमल्स एंड फंजाई. ठीक है, तो यहां से हमारे पास बेसिक नॉलेज निकल के आ रही है कि हाँ, लिविंग ऑर्गेनिज्म को किस तरह का फूड चाहिए, उस अकॉर्डिंगली उसका न्यूट्रिशन का मोड निकल के आया. सो हमारे पास पहला न्यूट्रिशन का मोड निकल के आ रहा है ऑटोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन, विच मीन्स सेल्फ फीड मीन्स दे कैन प्रोड्यूस देयर ओन फूड विद द हेल्प ऑफ सनलाइट. ठीक है, अगर सनलाइट की हेल्प के साथ अगर वो अपना फूड मटेरियल प्रोड्यूस करें, दैट प्रोसेस इज नोन एज फोटोसिंथेसिस. हमने ये सारा जूनियर क्लासेस में पढ़ा हुआ है फोटोसिंथेसिस. लेकिन यहां पर एक नई बात निकल के आ रही है कि जनरली हम ऑटोट्रॉपिज्म में सिर्फ फोटोसिंथेसिस की बात ही करते रहे, लेकिन फर्स्ट टाइम हमें यहां पर पता चल रहा है कि कीमोसिंथेसिस इज ऑल्सो ए प्रोसेस. इट मीन्स कुछ बैक्टीरिया या कुछ एल्गे रहते हैं जो अपना खाना खुद प्रोड्यूस करते हैं, लेकिन नॉट विद द हेल्प ऑफ लाइट. दे आर प्रोड्यूसिंग देयर ओन फूड विद द हेल्प ऑफ केमिकल्स दैट आर बीइंग सिक्रेटेड इन देयर बॉडी. Means उन्हें भी ऑटोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन के अंदर रखा जाता है, एंड दैट प्रोसेस इज नोन एज कीमोसिंथेसिस. Whereas सेकेंड मोड ऑफ न्यूट्रिशन इज हीटरोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन. अब हीटरोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन के अंदर हमें मालूम ही है, हम ह्यूमन बींग्स आते हैं, जितने भी एनिमल्स हैं सारे उसी को कवर करते जा रहे हैं. लेकिन हीटरोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन के अंदर खास बात यह है कि हीटरोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन इज फर्दर डिवाइडेड इन टू सम अदर मोड्स ऑफ न्यूट्रिशन. Whereas हीटरोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन के अंदर क्या होता है, हम अपना खुद प्रिपेयर नहीं कर सकते, वी आर डायरेक्टली डिपेंडेंट और इनडायरेक्टली डिपेंडेंट अपॉन प्लांट्स. अब हीटरोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन की टाइप्स कौन सी निकल के आती है? अब सबसे पहले टाइप निकल के आती है सेप्रोफिटिक मटीरियल ऑर्गेनिजम्स ऑब्टेन देयर फूड फ्रॉम डेड एंड डिकेइंग ऑर्गेनिजम्स. दे आर नॉट गोइंग टू हार्म एनीबॉडी, हमें ये हार्म नहीं कर रहे. ठीक है, दे आर गोइंग टू ऑब्टेन देयर फूड फ्रॉम द डेड एंड डिकेइंग ऑर्गेनिजम्स. जो मर जाते हैं उनके ऊपर ये जिंदा रहते हैं. इसके अंदर सबसे पहले एग्जाम्पल निकल के आती है फंजाई. फंजाई के साथ साथ हम इसके ऊपर ये बात कर सकते हैं. अब जैसे कभी कभी आप देखते हो कि ब्रेड अगर अनयूज रह जाए, इवन के फ्रिज के अंदर भी अगर रेफ्रिजरेटर के अंदर के अगर अनयूज रह जाए, तब भी उसके ऊपर ना व्हाइट कलर के कुछ ना कुछ ना मटीरियल सा डिपेंडेंट हो जाता है. ठीक है, अब वो जो ब्रेड के ऊपर मोल्ड्स निकल के आ रहे हैं, दैट आर नोन एज फंजाई, एंड दैट प्रोसेस इज नोन एज सेप्रोफिटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन. अब अगर आपको याद हो, अगर कोई आसपास अगर कोई एनिमल की डेथ हो जाती है, अगर आपको उसके बरीड ना किया जाए, उसे ठीक तरह से दफनाया ना जाए, ठीक है, तो थोड़े दिनों के बाद, एक दो दिन के बाद, उसके अंदर से ना फाउल स्मेल आनी शुरू होती है, बॉडी गंदी स्मेल आती है. दिस इज बिकॉज उसकी बॉडी के ऊपर अभी सेप्रोफिटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन अक्कर करना शुरू कर गया है बाय स्मॉल ऑर्गेनिज्म, माइक्रो ऑर्गेनिज्म. अब उसकी बॉडी को डिके किया जाता है, एंड बिफोर डिकेइंग, अब व्हाइल डिकेइंग वो उनके ऊपर क्या करते हैं, उसकी बॉडी के अंदर एसिड रिलीज करते हैं, वो एसिड की फाउल स्मेल आती है हमें. ठीक है, समझ लियो. देन another mode of nutrition that comes under the heterotrophic mode of nutrition is the parasitic mode of nutrition, in which the organisms are taking food from the living organism without killing them. For example, अब हमारे body के अंदर ना stomach के अंदर round worms होते हैं, हम कभी कभी कह देते हैं बच्चों के पेट के अंदर कीड़े हैं. ठीक है, then आप या तो ये कह सकते हो अगर आपके सिर के अंदर जुएं पड़ गई हैं,
ठीक है, दैट इज ऑल्सो ए पैरासिटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन, मीन्स उसमें आप ऑर्गेनिज्म को पूरी तरह से किल नहीं किया जाता, लेकिन दे आर टेकिंग फूड फ्रॉम द ऑर्गेनिज्म, ठीक है। देन अनदर मोड इज होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन, और इसके अंदर हम सॉलिड फूड लेते हैं, फीडिंग ऑन द सॉलिड फूड, और आप देख सकते हो इसके अंदर ह्यूमन बींग को दिखाया गया, मीन्स वी आर कमिंग अंडर द होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन, जिसमें हम सिर्फ सॉलिड फूड को इनहेल करते हुए जा रहे हैं, वी आर ईटिंग द सॉलिड फूड। एनिमल्स के बीच में आपके सामने नजर आ रहा है, डॉग्स भी होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन में आ रहे हैं, हम सॉलिड फूड खा रहे हैं, ठीक है। देन फोटोसिंथेसिस, फोटोसिंथेसिस इज अ प्रोसेस, अब हम सीधा क्या करने वाले हैं, अब यूजिंग द मोड ऑफ न्यूट्रिशन, अब हम ऑटोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन को डिटेल में पहले स्टडी करने वाले हैं, देन बाकी के मोड ऑफ न्यूट्रिशन को धीरे धीरे स्टडी करते जाएंगे। अब बिफोर स्टडिंग फोटोसिंथेसिस, अब बेसिक रिक्वायरमेंट्स ऑफ द फोटोसिंथेसिस की बात कर लेते हैं, व्हेन वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द ऑटोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन। अब हमें बेसिक रिक्वायरमेंट्स जूनियर क्लासेस में ही पता है कि दैट प्लांट्स आर अब्सॉर्बिंग वॉटर फ्रॉम द सॉइल विद द हेल्प ऑफ रूट्स, रूट्स क्या करते हैं वॉटर को अब्सॉर्ब करते हैं। देन क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट इन द लीव्स इज अब्सॉर्बिंग सनलाइट, इट्स अब्सॉर्बिंग सनलाइट, बाय द नेम इट्स आपको पता चल रहा है, फोटो का मतलब ही क्या निकल कहता है, लाइट, लाइट सिंथेसिस मतलब विद द हेल्प ऑफ लाइट वी आर प्रोड्यूसिंग, प्लांट्स आर प्रोड्यूसिंग फूड। देन देर इज एन एक्सचेंज ऑफ गैसेज, मीन्स ऑक्सीजन रिलीज की जा रही है एटमोसफेयर के अंदर, और कार्बन डाइऑक्साइड फ्रॉम द एटमोसफेयर प्लांट्स आर अब्सॉर्ब। सो दीज थ्री आर द बेसिक रिक्वायरमेंट्स, लाइट, वॉटर एंड कार्बन डाइऑक्साइड फॉर द सिंथेसिस ऑफ द फूड बाय द प्लांट्स, ग्रीन प्लांट्स। देन वट इज दिस, हाउ गैसेज आर एक्सचेंज इन द प्लांट्स, कैन यू गैस Which figure is this representing? Oh, no. I don't think you aapko malum hai. Let me in. This is the stomata. So, opening and closing of the stomata is basically helps in the exchange of gases. Then, how closing and opening in stomata is occurring? Well, stomata is present in the leaves of the cell. Leaves of the plants. And closing and opening of the stomata is supported by the guard cells. The theory behind opening and closing and of the stomata is that guard cells becomes active and osmotic pressure increases in these guard cells. Guard cells are also present in the leaves, I'm telling you. Then with the increase in the osmotic pressure, stomata is opening. Then what is osmotic pressure? Let me tell you what is osmosis. You all have heard about the selectively permeable membrane. Selectively permeable membrane के अंदर हमने क्या किया, study किया था कि कुछ selectively ions जो nutrients हो सकते हैं या कुछ भी material हो सकता है, means that can enter in the cells. Plants के अंदर भी ऐसा ही है. अब roots में से क्या किया था उन्होंने, water absorb किया था. अकेला water absorb नहीं कर रहा, with the help in that water nutrients भी absorb होके जा रहे हैं water के साथ. अब जब plant के बीच में वो water पहुंचता है, then outside the guard cells हमारे पास osmotic pressure increase कर जाता है. आप देख सकते हैं figure के अंदर, अब हाई ब्लू कलर के जो आइंस हैं वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं हाई वाटर कंसंट्रेशन, वेयर एज ग्रीन कलर के आइंस क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, लो शुगर कंसंट्रेशन को. अब जब बाहर की तरफ कंसंट्रेशन ऑफ वाटर इंक्रीज कर जाती है, तो प्लांट के जो लीव्स होते हैं उन्हें अलाउ करते हैं वाटर को टू एंटर इनसाइड. अब जैसे ही प्लांट्स के वाटर एंटर करता है प्लांट्स के अंदर, तो आइंस भी उसके साथ एंटर करते हैं. दिस मींस अब ओपनिंग एंड क्लोजिंग ऑफ स्टोमेटा अकर्स विद द हेल्प ऑफ द ट्रांसपोर्टेशन ऑफ के पॉजिटिव आइंस. आपको आइंस कंसंट्रेशन थ्योरी आप यहां पर रीड कर सकते हैं, आयन कंसंट्रेशन थ्योरी, आपको पता चलेगा. अब वो आयन कंसंट्रेशन थ्योरी के अंदर अब आइंस मिले कहां से हैं, उसे वॉटर की हेल्प के साथ मिले उसे. अब आइंस एंटर जब करते हैं
गार सेल्स के अंदर, तो गार सेल्स क्या करते हैं, ओपन हो जाते हैं ड्यूरिंग द डे टाइम. क्लोरोप्लास्ट इन द गार सेल्स फोटोसिंथेसाइज which leads to the production of ATP. This ATP is used to actively pump potassium ions of the adjacent cells into the guard cells. अब potassium ions जितने भी निकल के आ रहे हैं वो सारे के सारे guard cell के अंदर जाते हैं, तो guard cell की opening and closing इस हिसाब से नहीं. हमने एक flow chart के साथ भी दिखाया, day time के अंदर के positive ions increase कर जाते हैं guard cells के अंदर with the help of which stomata की opening हो जाती है. At the night guard cells के अंदर के पॉजिटिव आइंस डिक्रीज कर जाते हैं विद द हेल्प ऑफ विच स्टोमेटा की क्या हो जाती है क्लोजिंग. अब व्हेनेवर स्टोमेटा की ओपनिंग होती है सो स्टोमेटा कैन एक्सचेंज कार्बन डाइऑक्साइड एंड ऑक्सीजन फ्रॉम द एटमॉस्फेयर. देन फर्दर फोटोसिंथेसिस, द डायरेक्शन दैट इज टेकिंग प्लेस इन द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस इज इन फ्रंट ऑफ यू. कार्बन डाइऑक्साइड एब्जॉर्ब करने के बाद उसे वाटर के साथ किया ऐड होने के बाद सनलाइट की हेल्प के साथ कौन सा मॉलिक्यूल प्रोड्यूस हो रहा है, शुगर C6H12O6 एंड ऑक्सीजन. ऑक्सीजन सराउंडिंग में एटमॉस्फेयर के अंदर रिलीज कर जाती है. अब देखने में बड़ी सिंपल रिएक्शन निकल के आ रही है बट दिस रिएक्शन इंक्लूड्स लार्ज नंबर ऑफ स्टेप्स. द बेसिक इक्वेशन फॉर द फोटोसिंथेसिस इज डिपिक्टिकली सिंपल. In reality, process includes many steps. बहुत processes मतलब steps इसके बीच में निकल के आते हैं, intermediate steps निकल के आते हैं reactants and products के. ठीक है, glucose primary energy molecule है cells के अंदर. ठीक है, वो energy molecules तैयार करता है. Then यहाँ पर हमारे पास पूरा process के बारे में निकल के आ रहा है. एक छोटी सी video के अंदर हमें सारा clear हो जाएगा कि किस तरीके से यह है सारा प्रोसेस अंदर. टू अंडरस्टैंड द ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन इन प्लांट्स. अब ग्रीन प्लांट्स अब एटमॉस्फेयर के अंदर प्रेजेंट हैं, ओपन एयर के अंदर प्रेजेंट हैं, तो ग्रीन प्लांट्स क्या कर रहे हैं, सनलाइट यहां पर अब्सॉर्ब करते हुए नजर आते हैं. अब ग्रीन प्लांट्स में ग्रीन लीव्स प्रेजेंट हैं, ग्रीन लीव्स का कलर किसकी हेल्प के साथ है, क्लोरोफिल के, ड्यू टू द क्लोरोफिल है. अब सनलाइट जब भी दिन के टाइम में सनलाइट होती है तो क्लोरोफिल क्या करता है, सनलाइट को ऑब्जर्व कर लेता है विद दैट ऑल्सो जो उसके अंदर क्लोरोप्लास्ट वगैरह प्रेजेंट है. ठीक है, ग्रीन ये आपको क्या निकाला जा रहा है, क्लोरोप्लास्ट दिखाया जा रहा है, क्लोरोफिल के अंदर प्रेजेंट है. इनकी हेल्प के साथ ही जो है सनलाइट ऑब्जर्व कर रहा है प्लांट्स के लीव्स. इनके अंदर एट द सेम टाइम रूट्स में, अभी आप देखेंगे हम रूट्स की तरफ मूव करेंगे, ये प्लांट्स के अंदर पहले क्या प्रेजेंट है, स्टोमेटा प्रेजेंट है. स्टोमेटा एक्सचेंज ऑफ गैसेस अगर, अभी मैंने आपको स्टोमेटा की सारी ओपनिंग एंड क्लोजिंग के बारे में बताया, दैट इज कंट्रोल्ड बाय द गार्ड सेल्स. गार्ड सेल्स के अंदर भी कैसे ओपन होता है, एटीपी मॉलिक्यूल्स क्या करते हैं, के पॉजिटिव आइंस को गार्ड सेल्स के अंदर लेके जाते हैं सिलेक्टिवली परमिट ऑस्मोसिस के प्रोसेस के साथ विद द हेल्प ऑफ दैट ओपनिंग ऑफ द स्टोमेटा अकर. विद द ओपनिंग ऑफ द स्टोमेटा ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड कैन एक्सचेंज. अब कार्बन डाइऑक्साइड पहले उसने अब्सॉर्ब किया, एट द सेम टाइम रूट्स अपना काम करता जा रहा है. रूट्स क्या कर रहा है, वॉटर मॉलिक्यूल्स एज वेल एज न्यूट्रिएंट्स को सॉइल में से अब्सॉर्ब करता हुआ नजर आ रहा है. एंड दैट इज बीइंग ट्रांसपोर्टेड टू ईच लीव विद द हेल्प ऑफ जाइलम्स टिश्यू. अब यहां पर आप देख सकते हैं कि वाटर मॉलिक्यूल जाइलम टिश्यूज के हेल्प के साथ ट्रांसपोर्ट किए जा रहे हैं टू ऑल द लीव्स ऑफ द प्लांट्स, हर लीव तक पहुंचेंगे क्योंकि हर लीव ने यहां पर प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस अकर करवाना. अब कार्बन डाइऑक्साइड भी मिल गया, सनलाइट भी मिल गई, वाटर भी मिल गया. अब लीव के अंदर ये सारे इकट्ठे रिएक्शन करते हैं विद द हेल्प ऑफ दिस रिएक्शन ग्लूकोज एज वेल एज कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीजन इज बीइंग प्रोड्यूस्ड. दिस ग्लूकोज इज बीइंग ट्रांसपोर्टेड टू रूट्स
विद द हेल्प ऑफ फ्लोइंग टिश्यू. अब जितनी भी ये एनर्जी प्रोड्यूस हुई है लीव्स के अंदर, बाकी पार्ट ऑफ द प्लांट्स के अंदर सेंड किए जाते हैं, एंड दैट इज स्टोर्ड इन द प्लांट्स इन द फॉर्म ऑफ स्टार्च. स्टार्च की फॉर्म के अंदर ये स्टोर कर दिए जाते हैं. देन फोटोसिंथेसिस इज डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स. अब ये देखने में फर्स्ट टाइम हम रीड कर रहे हैं 10th क्लास के अंदर. इससे पहले हमने जूनियर क्लासेस के अंदर टाइप्स ऑफ फोटोसिंथेसिस की बात नहीं की. फोटो मतलब टाइप्स नहीं, पार्ट्स ऑफ फोटोसिंथेसिस की बात नहीं की. फोटोसिंथेसिस इंक्लूड टू पार्ट्स. वन इज लाइट रिएक्शन, सेकेंड इज द डार्क रिएक्शन. नाम से पता चल रहा है लाइट रिएक्शन मीन्स दैट नीडिंग द लाइट टू प्रोड्यूस द एनर्जी मॉलिक्यूल्स दैट इज एटीपी मॉलिक्यूल्स. Whereas dark reaction itself by its name बता ही रहा है कि उसे light की requirement नहीं है energy molecules को secrete करने के लिए. Well, अगर आप light reaction को देखें और dark reaction को देखें, दोनों के दोनों reactions leaves के अंदर ही occur कर रहे हैं, but इनकी जो positions है, means अब अगर आप light reaction की बात करेंगे, light reaction is occurring in the grana of the chloroplast. Whereas dark reaction is occurring in the stroma of the chloroplast. Stroma of the chloroplast. This is the small video that is going to represent each and every step that is occurring in both light as well as dark reaction. The process of photosynthesis takes place in the two major phases, that is light reaction and dark reaction. Light reaction is occurring in the presence of light, a series of chemical reactions that takes place one after the another, and this phase is technically known as photochemical phase. The reaction of the light takes place in the thylakoid membrane, which is known as grana of the chloroplast. Following steps are included in the light reactions. When the sunlight falls on the plants, the chlorophyll present on the leaf absorbs the light energy and becomes activated. The absorbed energy excites electrons of the higher energy level. This energy is used to split. Ab ye sari energy utilize ki jati hai water molecules ko break karne ke liye H positive aur OH negative ions ke andar. अब ये रिएक्शन को क्या नाम दिया जाता है, फोटोलिसिस का नाम दिया जाता है. लिसिस मींस टू, लिसिस मींस ब्रेकिंग, फोटो मींस लाइट. द हाईली रिएक्टिव आयंस ऑफ द वाटर स्प्लिट्स इनटू टू डिफरेंट डायरेक्शंस एज अबव. अलग अलग डायरेक्शंस के अंदर जा रहे हैं, यू कैन सी इन द फिगर. एच पॉजिटिव आयंस एक तरफ जा रहे हैं, OH नेगेटिव आयंस दूसरी तरफ जा रहे हैं. The water produced may be used inside the plant and oxygen is released into the अब उसकी हेल्प के साथ जो OH नेगेटिव है उसके हेल्प के साथ ऑक्सीजन प्रोड्यूस होता है. H पॉजिटिव आइंस आगे जाके डार्क रिएक्शन के अंदर यूटिलाइज की जाती है. एडीनो ट्राइफोस्फेट ATP एंड निकोटिन अमाइड एडीनो डाइन्यूक्लियोसाइड हाइड्रोजन फोस्फेट आर प्रोड्यूस एट द एंड ऑफ द लाइट रिएक्शन. These ATP and NADPH are used in the sugar making process. अब ये sugar के process को बनाने में काम आती हैं and are known as assimilatory powers. And these are known as assimilatory powers. अब जो light reaction के अंदर chemicals produce हुए हैं, ions जो produce हुए हैं, वो dark reaction के अंदर use किए जाते हैं. अब dark reaction को Kelvin cycle का नाम दिया जाता है. अब dark reaction रात के time occur करती है, that doesn't need the light. अब जो H पॉजिटिव आइंस लाइट रिएक्शन के अंदर बने थे, जिसकी हेल्प के साथ हमने देखा था कि OH नेगेटिव आइंस अलग चले गए, H पॉजिटिव आइंस उनकी हेल्प के साथ डार्क रिएक्शन अक्कर किया जा रहा है. अब डार्क रिएक्शन के अंदर हाइड्रोजन जो है NADPH कंबाइंस विद द कार्बन डाइऑक्साइड विद द हेल्प ऑफ ATP एनर्जी मॉलिक्यूल्स. दिस रिएक्शन अक्कर इन नंबर ऑफ स्टेप्स बाय यूजिंग सम स्पेशल इंटरमीडिएट कंपाउंड्स that are known as RUBP. RUBP is the सिर्फ catalyst है, catalyst की तरह ही use किया जाता है, अपने आप को reaction के अंदर include नहीं करता. ठीक है, अब आप देख सकते हैं इसके अंदर energy molecules इसके बाद release होते हैं जो dark reaction के अंदर
हमारे पास निकल के आ रहे हैं, पूरा प्रोसेस निकल के आ रहा है. फाइनली वी ऑब्टेन ग्लूकोज दैट इज कन्वर्टेड इनटू स्टार्च. जो ग्लूकोज हमारे पास लास्ट में बनता है दैट इज कन्वर्टेड इनटू स्टार्च. अब ये सारे प्रोसेस में लाइट का इस्तेमाल नहीं हुआ. हाँ, एच पॉजिटिव आयंस जो लाइट रिएक्शन में प्रोड्यूस हैं उनका इस्तेमाल जरूर हुआ है, और एसिमिलेटरी पावर्स जो लाइट रिएक्शन के अंदर यूटिलाइज मतलब प्रोड्यूस हुए हैं उन्हें यूटिलाइज किया गया केल्विन साइकिल के अंदर, मींस डार्क रिएक्शन के अंदर यूटिलाइज किया गया. मैकेनिज्म आपके सामने है, स्प्लिटिंग ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स, रिडक्शन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड. वंस द लाइट रिएक्शन हैज बीन कैप्चर्ड इट कैन help the dark reaction to initiate several events even in the dark. मतलब एक बार light reaction occur कर गया उसके बाद dark reaction occur कर जाता है. Light dependent events are occurring in the are called light reactions and they take place in the grana, while the rest are called dark reactions and they take place in the stroma. Plants have capacity to work under any situation such as from very lighted, hot, dry conditions to wet, humid, dim, light conditions with the help of these two processes.